अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गादी खां से। और सबसे पहले मैं अपने भाइयों का, दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ जो मेरे दोस्त, मेरे भाई मेरी वीडियो और दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और मेरे भाई, मैंने आपको एक ऐसे नायाब क्वालिटी में एक आपको लाट आपको दिखा रहा हूँ। यकीनन आपको बहुत ही सस्ती मुनासिब दे रहा हूँ। और सब की सब मेरे भाई आपको तैयार बकरियाँ जिसकी बिल्कुल डेट करीब है बच्चे देने के लिए, वो बकरियाँ मैं आपको दिखा रहा हूँ। काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट थी, यार यूसुफ भाई हमें कोई बेहतरीन ज़बरदस्त वीआईपी बकरियाँ हमें दिखाएं, कोई तैयार बकरियाँ जिसकी बिल्कुल डेट करीब है बच्चे देने के लिए। अगर मेरे भाई आपने मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गोट फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करके आल पे कर लें ताकि मज़ेदार वीडियो मैं अपने भाइयों को, दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूं। और मेरे भाई चीज़ें मैं आपको माशाल्लाह ज़बरदस्त एक वीआईपी बकरियां मैं आपको दिखा रहा हूं। ये बकरियां मैं एक एक करके भी आपको नपवाऊँगा और पाकिस्तान की सबसे नंबर 1 गोर्स ज़बरदस्त वीआईपी बकरियां नस्ल भी बताऊंगा, ये तादाद भी बताऊंगा, टोटल तादाद में कितनी है और प्रेग्नेंट कितना टाइम की है, मुँह से क्या है और कितना सुआ है, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में आपको डिटेल के साथ आपको बताने लगा हूँ। मेरे भाई सबसे पहले मैं आपको लाट के हिसाब से जानवर बताता हूँ। टोटल जो लाट के हिसाब से जानवर मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ टोटल जो है ना, ये है 15 बकरियों की लाट। माफ़ करो, 15 बकरियों की लाट है अल्हम्दुलिल्लाह। 15 बकरियाँ और सब के सब बकरियों का ना पहला सुबह दूसरा सुबह, कोई भी बकरी इसमें बूढ़ी नहीं है। हर बकरी अल्हम्दुलिल्लाह नौजवान और यंग बकरी है, बेहतरीन ज़बरदस्त वीआईपी बकरियाँ हैं। और बकरी हर बकरी एक से बढ़कर एक है। जिस मेरे दोस्त ने एक अच्छी फार्मिंग और अच्छी चीज़ लेनी है ना, वो मुझसे लाजमी रब्ता करे। बकरी का पहला सुबह दूसरा सुबह, कोई भी इसमें बूढ़ी बकरी नहीं है, हर बकरी नौजवान और यंग बकरी है। बकरी जो है ना मेरे दोस्त, मुंह से 2 दांत 4 दांत, 2 दांत 4 दांत माशाल्लाह बकरी है। इसमें नस्लें कौन सी आ रही हैं? नस्लें मेरे भाई जो आ रही है ना, राजमपुरी आ रही है, अबलक आ रही है, शेरा प्रिंट आ रही है। प्रिंट आप इनके देखें मेरे भाई, ऐसे पाकिस्तान का सबसे गोट फार्म, बेहतरीन गोट फार्म है बिस्मिल्लाह गोट फार्म। ये मैं आपको इतना सस्ते देने वाला हूँ, आपकी सोच से ज़्यादा भी आपको सस्ते देने वाला हूँ। आपको ये बकरी जो है ना, मैं आपको 14,000 और सस्ता रेट आपको दे रहा हूँ। 14,000 जितना रेट बनता है ना, 14,000 में आपको सस्ते रेट आपको देने वाला हूँ ना। जैसे आप स्क्रीन के ऊपर रेट देख रहे हैं ना, सिर्फ 14,500 के हिसाब से ना, आपको 14,500 के हिसाब से और फी बकरी आपको 14,500 सस्ते दे रहा हूँ। जो रेट फाइनल कहूँगा वही रेट होगा वीडियो में, और कमी पेशी नहीं होगी, क्योंकि रेट मैं आपको बहुत ही मुनासिब देता हूँ। ऐसा पूरा नेट घूमने आपको ऐसे रेट आपको कोई भी गोट फार्म वाला नहीं देगा। वैसे जहाँ भी आपका दिल मुतमैन है आप वहाँ से ख़रीदारी कर लेना। जब यकीनन मेरे पास आएंगे ना, आपको पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है ना, आपको किसी गोट फार्म के आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। हर बकरी अल्हम्दुलिल्लाह एक से बढ़कर एक है। जितना मेरे भाई आपको गुरफत है, जितना आपके पास ना, अपनी गुरफत अपनी गुंजाइश के मुताबिक आप रखें। बकरियाँ आप देखना हैवी क्वालिटी की अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त बकरियाँ। ये भी काफ़ी दोस्तों की रिक्वेस्ट है, यार यूसुफ भाई हमें और तैयार बकरियाँ दिखाएं जिसकी डेट करीब बच्चे देने के लिए 4 महीने से 4 महीने की प्रेग्नेंट गब्बन बकरियाँ हो। नपवा का मैं आपको नपवा के भी दिखाता हूँ इंशाल्लाह, आपकी सोच से भी ज़्यादा आपको सस्ती बकरियाँ देने वाला। जिस मेरे दोस्त ने तैयार बकरियाँ लेनी है ना, उनके लिए ज़बरदस्त है। ये बच्चे देखें 3, और ये देखिए मेरे भाई, जैसे मैंने आपको एक एक करके दिखा रहा हूँ, ये प्रेग्नेंट और तैयार बकरियाँ आपको इनके अमाना भी दिखाता हूँ। और 4-4 लीटर दूध देने वाली बकरियाँ, 4-5 लीटर दूध देने वाली बकरियाँ। ये देखें इनकी डेट भी करीब है बच्चे देने के लिए। और ये देखें माशाल्लाह चीज़ें मेरे भाई आप देखना बहुत ही ज़बरदस्त है। इसमें जो आपको पसंद भी आते हैं ना, एक एक दो दो लेना चाहते हैं वो भी आपको मिल सकते हैं। अगर पूरी लाट भी लें, पूरी लाट भी आपको मिल सकती है। इससे ज़्यादा भी लेना चाहते हैं, इससे ज़्यादा भी मिल सकते हैं। ये देखें माशाल्लाह, ये जिसके देखें आपके सामने इनके डेट भी करीब है बच्चे देने के लिए। आपको इनका भी हमारा दिखाता हूँ, आप ये देखना। ये देखें मेरे भाई माशाल्लाह।
अगर आपको दूध के लिए ज़रूरत है ना बकरी, आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त है। आप ये बकरियां रखें, इंशाल्लाह आपको बाहर दूध लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। मेरे भाई जितना आपके पास गुरफत है, जितना आपके पास गुंजाइश है ना, अपनी गुंजाइश अपने गुरफत के मुताबिक रखें। भले आप 2 रखें, 4 रखें, 5 रखें, जितना आपकी गुंजाइश है। लाजम नहीं आप पूरी लाट उठा लें। अगर 4 रखें, 5 रखें, जितना भी आप रखना चाहते हैं बकरियां आप रखें। और लेकिन बिज़नेस करें, कारोबार करें, जितना आपके पास गुरफत है, गुंजाइश है, आप उसके मुताबिक रखें। देखिए मैं आपको हमाना भी दिखा रहा हूँ। पाकिस्तान का सबसे अहम गोट फार्म है बिस्मिल्लाह का फार्म। आप बिस्मिल्लाह का फार्म पे आप आएंगे ना, इंशाल्लाह मुनासिब आपको सस्ती बकरियाँ मिलेंगी। आपको आपके सामने है। पैसे जितना पहले आपको रजी दिखा चुका हूँ ना, वो आपके आप दोस्तों की सपोर्ट के साथ मेरे तमाम के तमाम जानवर भी सेल हो गए। यह सिर्फ मैं आपको 2 दिन का आपको टाइम दे रहा हूँ। 2 दिन के अंदर ही अंदर आप आ जाएं और ऐसी अच्छी बकरियां आप उठा लें, सस्ते ख़रीदारी कर लें। जितना भी बकरियां चाहिए ना, सिर्फ डेरा गाजी खान बिस्मिल्लाह के फार्म पे आप आ जाएं। पाकिस्तान के जितने भी गोट फार्म है ना, मेरा रेट जो है ना 5,000, 10,000, 15,000 मेरा रेट फ़ी बकरी से कम आपको सस्ता दूंगा, क्योंकि मैं विरासत से काम कर रहा हूँ। मेरे भाई लेना देना नसीब मुकद्दर की बात होती है। जो बात करूँगा सीधी सादी करूँगा। चीज़ें आपके सामने बहुत लाजवाब क्वालिटी की है। अगर आप कहते हैं मेरे भाई रुकवाना चाहते हैं, मैं आपके लिए रोक भी सकता हूँ। अगर आना चाहते हैं अच्छी बात है, मोस्ट वेलकम, आएँ, हमें खिदमत करने का मौका दें, खुद भी आप आ सकते हैं। अगर कहते हैं यार यूसुफ भाई मैं कार्गो कर दें, हाँ मेरे भाई कार्गो भी कर सकता हूँ। आप मुझे पेमेंट क्लियर करेंगे, फिर मैं आपको कार्गो भी भेज दूँगा। बाकी चीज़ आपके सामने, हर बकरी एक से बढ़कर रखे चलती फिरती मेरे भाई बकरियां आपको दिखा रहा हूँ। इसका मकसद क्या होता है, इसमें जानवर जो है ना सही तरह से कम फार्म और नज़र आ जाता है चलती फिरती में। ऐब नुक्स से पाक है, पसंद आपकी होगी, ऐब नुक्स वाला जानवर मेरा होगा। कोई भी अल्हम्दुलिल्लाह इसमें और ऐब नुक्स वाला जानवर नहीं। हर बकरी इसमें एक से बढ़कर रखे। जैसे मेरे भाई बकरियाँ तो आप देखें माशाल्लाह VIP बकरियाँ माशाल्लाह। चीज़ें आपके सामने मेरे भाई, बहुत जल्द रब्ता करें। और अभी ये बच्चे देखें ना, ये हम जो ये ऐसी बकरियां बच्चों वाली ना, हम कम अज़ कम 1.5 लाख रुपए की एक बकरी देते हैं। वही बेहतर है आप आगे अभी आप ख़रीदारी कर लें। अभी बकरियां बहुत मुनासिब मिल रही हैं, सस्ती मिल रही हैं। इस वजह से मेरे भाई मैं आपको कह रहा हूँ अभी आप आ जाएँ, सस्ते मुनासिब ख़रीदारी कर लें, आपको ज़्यादा एक अच्छा फ़ायदा होगा, क्योंकि बकरियों के रेट अभी मुनासिब मिल रहे हैं। इनका मैं रेट वगैरह मैं आपको बताऊंगा ना मेरे भाई, फाइनल रेट होगा जिसमें कमी पेशी नहीं होगी। एक रेट बताऊंगा उसमें कमी पेशी नहीं होगी, क्योंकि वैसे जहां भी आपका दिल मुतमईन है आप वहां से ख़रीदारी कर लेना। यकीनन जब मेरे पास मेरे भाई आप आएंगे ना, आपको किसी गोट फार्म की आपको जाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और इनका रेट वगैरह मैं बताता हूँ मेरे भाई, जिसमें कमी पेशी बिल्कुल नहीं होगी। रेट फाइनल होगा और कमी पेशी बिल्कुल नहीं होगी। और लेना देना नसीब की बात है। इनका जो रेट मैं आपको देने वाला हूँ, सिर्फ आपको मेरे भाई बहुत एक रेट होगा, फाइनल होगा सिर्फ 60,000 के हिसाब से। लाट के हिसाब से मेरे भाई आपको 60,000 के हिसाब से दूंगा। अगर अपनी मर्ज़ी की आप चॉइस करेंगे ना, 1 या 2 लेंगे ना, फिर उसी के मुताबिक आपको रेट दूंगा, क्योंकि इसमें लाख वाली भी बकरी मौजूद है, 1,20,000 वाली भी मौजूद है। ये मैं आपको नहीं कह सकता 1,000 या 2,000 ऊपर या नीचे होगा रेट, ऐसा भी नहीं होगा, फिर उसी के मुताबिक रेट होगा। ठीक है मेरे भाई, सारा सी मैंने आपको इसी जो मैंने आपको डिटेल के साथ तफसील से मैंने आपको बता दिया। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह फार्म चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी निशान को प्रेस करके ऑल पे कर लें, ताकि मददगार वीडियो मैं अपने दोस्तों को भाइयों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, और हमें देखिए इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़।